दोस्तों 3 ऐसा फैक्ट जिन्हें देखकर आपके भी डाउट दूर हो जाएंगे। क्या ये आप जानते हैं कि पेट्रोल 100 की बजाय 110 का ही क्यों भरवाएं? अगर दोस्तों चलती हुई ट्रेन का ड्राइवर सो जाए तो क्या होगा? तीसरा फैक्ट, अगर बिल्ली रास्ता काट दे तो क्या अपशगुन होता है? दोस्तों इन तीनों फैक्टों के बारे में जानेंगे उससे पहले अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हो तो आई लव मदर जरूर लिखें। दोस्तों आप जब भी पेट्रोल पंप पर पेट्रोल लेने जाते हो तो कभी भी 100 का पेट्रोल ना डलवाएं, इसकी बजाय 105 115 का पेट्रोल डलवाएं, क्योंकि दोस्तों कभी भी कोड फिक्स कर देते हैं। अगर ट्रेन का ड्राइवर सो जाए तो ट्रेन खुद ही रुक जाएगी, क्योंकि दोस्तों ट्रेन के अंदर बिजनेस कंट्रोल लगा होता है। दोस्तों ज्यादातर जानवर अपने शिकार का पीछा करते हैं, अगर उनको शिकार नहीं मिलता है तो उसी रास्ते से लौट आते हैं। ज्यादातर लोग यही सोचते हैं कि बिल्ली ने रास्ता काट दिया, असली कारण कुछ अलग है।